इसे काट खाए तो क्या। और यहाँ पे देखो कितने सारे मधुमक्खी। अभी टाइम हो रहा दोपहर का 4:30 और अभी मैं पी रहा हूँ पेजा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट भी कर लेते हैं, अपने डायलॉग बोल देते हैं। नमस्कार दोस्तों, आप सब कैसे हो? आप सभी का एक और न्यू व्लॉग में स्वागत है। अब जो लोग गांव से देख रहे हैं वो तो ऑलरेडी समझ सकता है किसे कहते हैं। पेजा पी ली मैंने और अब खा रहा हूँ गुड़ और रोटी। मुँह खट्टा सा हो गया यार पेजा पीने में, क्योंकि मही डालते हैं ना पेजे पे। मही के बिना पेजा पीने का स्वाद भी नहीं आता है, तो थोड़ा मीठे हो जाए गुड़ और रोटी। अभी मैं खा रहा था और अब आ गया अम्बी का, जो कि अभी अभी नींद से उठ के आया है। हालात देखो कितने ख़राब। नहा ले बेटा, है ना, जल्दी जल्दी खा लो, नहा लेना। हाई तो कर दो, काफ़ी दिनों से हाई नहीं किया आज तूने वीडियो पे, है ना। आजकल वीडियो पे कम आ रहा तुम, है ना। एक बार अगर ठंडे पानी में आदत पड़ जाते हैं ना, तो गर्म पानी पीने के बाद मन ही नहीं भराता। ठंडे पानी जब तक नहीं मिलेगा तब तक प्यास नहीं बुझता है। अपना भी वैसे सिस्टम हो गया। नहा लिए बेटा, अब लग रहा है ना मेरे बच्चे जैसी, अम्बी का जैसा, है ना। जब कितने पहले कितने गंदे लग रहा था ना। शक्ल तो दिखा दे अच्छे से। वाह, अब लग रहा अम्बी का जैसा। नजर न लगे मेरे बच्चे को। तो गोरो गोरो कैसे दिख रहा? गोरो गोरे गोरे दिख रहा। दिख तो रहा ना गोरे गोरे, अच्छे तो दिख रहा है ना। अभी मैं आया हूँ जंगल साइड, मुझे कुछ सामान लेके जाना है इधर से, तो बस वही चीज़ें ढूंढ रहा हूँ क्योंकि मुझे मिल नहीं पा रहा। और इस साइड पे खड़ा अपना गाड़ी और सामने पे नदी है। तो जिस चीज़ के लिए मैं आया हूँ ना, वो मिल नहीं पा रहा मुझे। काफ़ी देर हो गया मुझे ढूंढते हुए, क्योंकि गर्मी का मौसम है ना, और लगभग सारे झाड़ों के पत्ती वगैरह झड़ चुका है। अब नई से उलान आ रहा। मुझे भी किसी झाड़ के पत्तियाँ चाहिए था, पर पत्तियाँ सारे झड़ चुका। कहीं कहीं के झाड़ों पे अभी कहीं कहीं के झाड़ों पे अभी पत्तियाँ आने स्टार्ट हुआ, और कहीं कहीं पे अभी नहीं आए। तो मैं जिस झाड़ की पत्तियाँ लेने आया था ना, वो झाड़ में अभी पत्तियाँ नहीं आए। पुराने पत्तियाँ था सारे झड़ चुका, और नए पत्तियाँ भी आए नहीं उसमें। और दूसरे पेड़ पर जाके देखता हूँ, अगर आगे होगा तो थोड़ा के ले चलते हैं। और इस साइड पे नदी पानी काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो रखा, क्योंकि इस साइड पे कहीं पे पानी नहीं है, यहीं पे पानी है। तो गाय वगैरह भैंस वगैरह जो भी जितने भी जानवर हो, यहीं पे आके पानी पीता है। गांव के जानवर अलग और जंगल के जानवर आकर अलग पीता है। तो इस हिसाब से थोड़े सब कुंडे हैं तो सब मचा दिया। सारे नदी पे कहीं पानी नहीं मिलेगा, यहीं पे मिलेगा। यहाँ पे इसलिए पानी मिलेंगे क्योंकि जेपीसी से गड्ढा करवाए थे यहाँ पे। तो ये देख लो, डैम टाइप के बनाया था छोटा सा, इस वजह से यहाँ पे पानी है। तो ऊपर भी देख लो, कहीं तक की पानी नज़र नहीं आ रहा, और नीचे साइड भी देख लो। तो इन दिनों पे पानी की कमी होता ही है हर जगह पे। और यहाँ पे देखो कितने सारे मधुमक्खी पानी लेने आया। आप लोगों को आवाज़ सुनाई दे रहा होगा, हम लोग इसे कहते हैं अचार पकाने वाला। इतने बड़े बड़े फुद्दियाँ होते हैं, आप लोगों को मालूम होगा। चीची चीची की आवाज़ करता है, इसी टाइम पे आवाज़ करता है वो, इसी सीज़न पे। तो सारे जंगल पे शोर मचा रखा बिन्ने, चे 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 चे। तो इस सीज़न पे हमेशा बोलते ही रहते हैं, हम लोग उसे कहते हैं अचार पकाने वाला। सो यहाँ पे पोपट होते हुए, क्योंकि जिस झाड़ की मैं पत्तियाँ लेने आया था वो मिला ही नहीं। झाड़ पे पत्तियाँ है ही नहीं है, सारे झड़ गया, सारे गिर चुका है। इस वजह से उसमें नए पत्तियाँ भी आने स्टार्ट नहीं हुआ। पर इतने स्वाद वो अपना कोई काम की नहीं है। तो आज तो पोपट हो गया, मिला ही नहीं। फ्री हो गया अपना मेहनत। खैर फ्री तो नहीं होगा, अपन और दूसरी जगह चल के देख लेते हैं। दूसरी साइड चलेंगे। अब पीछे साइड पे जंगल, और जंगल से लग के अपना तो नहीं, गांव वाला का खेत है। तो अब यहाँ से निकलते हैं घर और दूसरी तरफ चलते हैं देखने के लिए। का खेल रहा है बकरी के बच्चे के साथ।
सामने देखो ततैया और साइड पे दुकान, अगर किसी को काट खाए तो क्या होगा। आज है डे 2 और सुबह का बज रहा 5:30 और अभी सूर्यदेव भी नहीं निकला। सूर्यदेव नहीं निकला पर अपन उससे पहले उड़ गया। तो ठीक है गाइस, इस वीडियो को एंड करने का टाइम आ गया क्योंकि अभी एडिट करके और अपलोड करना है। तो चलेगा, इस आज के लिए बस इतने ही रखते हैं। अगर चैनल में नहीं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन दबाकर ऑल पर प्रेस कर जाना ताकि ऐसी देसी लाइफ स्टाइल वो लोग क्या आप इंजॉय कर सके। तो ठीक है गाइस, फिर मिलते किसी बड़े से वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय मध्य प्रदेश। फिर मिलते हैं कल सुबह 7 बजे, तब तक के लिए बाय बाय।